असला वरम वी के ग्यारह मिनट दीजिए बहुत ही अहम बयान करना वासिफ मंजूर की आवाज में जिसका बफू है कि रोजाना सारे जिस्म के आजाद इस जबान से पना मांगते हैं ये जबान तू हमारे बारे में अल्लाह से डरती रही हो अगर तू ठीक ठीक रही तो हम भी ठीक रहेंगे और अगर तू बिगड़ गई तो हम भी बिगड़ जाए इसे बैठे हुए थे मुझे बड़ा मुश्किलों में डाला है मैं इसको काबू कर रहा हूँ कभी कभी मुंह में कंकर रख लेते गैर जरूरी बात न करनी पड़े की जहानुम में मुँह के बल औधा गिरा देने वाली सबसे बड़ी चीज जबान है जबान के एक बोल नेकियों के पहाड़ में दिला देगा और एक बोल दूसरी तरफ भी इसलिए आज साहब के आजकल के बारे में इतना कहते हैं इतना कहते हैं एक मजलिस में कई कई मतलब ऐसी नहीं कह रहे कि हमारी नेकियों को लूट रही है ये कि रीबत के करने वाले के दुण की दुआओं की कबूलियत भी खत्म हो जाती और गीबत है क्या किसी के पीठ के पीछे ऐसी बात करना कि उसको पता चले कि मेरे बारे में यह कहा गया और उसको बुरी लगी ये गीमत है पूछने वाले ने कहा कि अगर वो बात उसके अंदर मौजूद है कहा तभी तो गईबत तो है अगर मौजूद नहीं होती फिर तो बोस्तान और ये दीरी तबकों के अंदर और ज्यादा आ गई और आदमी इस गीमत के ऊपर इजार हकीकत का पर्दा डालता है कि नहीं अब बात क्या कहते ये गीमत थोड़ी करो ये तो मैं उसके मुंह पे भी कह सकता हूँ बात कहते मैं तो उसके सामने भी कह चुका हूँ थोड़ी कर रहा हूं और फरमाते वो बात जो किसी के मुंह पे कहने से भी बुरी लगे वो भी सख्त में है कि का करने वाला ऐसे ही है जैसे अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाने वाला इसलिए इससे आदमी बचे हजूर सल्ला जब महाराज दिखाई गई चीजें जन्नत और जहनुम की तो आपने कुछ लोगों को देखा कि उनके तांबे के नाखून हैं और अपने चेहरे का गोश्त और सीने का गोश्त नोच नोच के फेंक रहे ये कौन है ये वो है वो जो दूसरों की किया करते थे एक जगह आता है कि जन्नत में जाने के लिए एक पुल पे से गुजरना पड़ता है और ये पुल जहन्नम पे से गुजरता है नेकाले होंगे तो कौन थी बिजली की तरह जन्नत में चले जाएंगे और जो गागार खेच खींच के जहन में डाला जाएगा कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको चढ़ने इजाला करो कि जिनकी तुमने गीबत की है उनसे माफी मांग के आओ फिर तो तुम्हें ऊपर चढ़ने दिया इसी की रीबत जो है ये कबीरा गुना और हुत में से जैसे चोरी करना गुना है जैसे शराब पीना गुना है मुँह काला करना गुना है ऐसी ही भी गुना है बल्कि इससे सख्त गुना है कि मुला काला करके शराब पी के कि किसी वक्त भी ख्याल आ जाए और आदमी तोबा कर ले तो उसके गुना माफ हो जाते लेकिन गीबत तो माफी नहीं होती जब तक कि उससे माफी ना मांगी जाए जिसकी गीबत जब तक कि उससे माफी ना मांगी जाए जिसकी गीबत ये इतनी सख्त चीज हरत हसन बसरी रहमल्ला के सामने किसी ने खबर खबरदार ख़ब, ख़ब, गीबत मत करो करने वाले दुनिया में इंसानों की शक्ल में कुत्ते हैं इतना डर है अल्लाह वाले से। और का करना जैसे गुना है ऐसी सुनना भी गुना है इसलिए हुक्म है कि जहां जीवत हो रही हो उस उस मौजू को बदलो या तुमको रोको उन्हें इस मौजू को बदलो ना बदले तो उस मजलिस से उठ के चले जाओ यह हुक्म है शरीय बदलो इस मौजू को नहीं बदल दो तो उठ के चले जाओ इसका ख्याल मत करो कि ये क्या बुरा मानेगे क्या कहेंगे अल्लाह की तात के मुकाबले में किसी मखलूक की तात नहीं है इसी की जैसे सुनना गुना है ए, करना गुना है बिल्कुल ऐसे ही सुनना भी गुना है उसके हाल में एक हाथ में एक थाल है उस थाल में गोश्त के बड़े बड़े टुकड़े हैं और ये गोश्त सुअर का गोश्त था और उसका खाओ मैंने कहा मुसलमान और मुसलमान खंजीर नहीं खाता वे तुम्हें खाने पड़ेगा वो करता रहा मैं मना करता रहा हालांकि उसने जबरदस्ती मेरे मुंह में ठूसा तो उसकी कड़वाहट और उसकी बदबू से मेरी आंख खुल गई और फरमाते जब मैं उठा तो मेरे मुंह में उसकी बदबू और कड़वाहट मौजूद थी और हजरबी रहमतुल्लाह फरमाते हैं जो ताबी है कि तीस दिन मुझ पर ऐसे गुजर गए कि कुछ खाता और पीता मुझे उसकी कड़वाहट और बदबू मुंह में महसूस होती तो मैं समझ गया यह सारा वबाल उन दो बोल गईब के बोल का है तो भाई वो हम भी अपने बारे में सोचें कि हमसे तो गीबत नहीं हुई किसी की रहीबत फर्ज की भी होती है इनफरादी भी होती है और इज्तिमाही भी होती है एक एक किसी तहरीक की तंजीम की एक पार्टी की कुछ लोगों की करना ये भी गईबत है ये इज्तिमाही बाबत है हाकिम की रहीबत किसी सेट की रहीबत बालिक की रीबत ये सब गईबत है मगर तो ये हम कहां ऐसे कर बैठे होंगे तो गौर करें तौबा करें से तोबक और तकमील उस वक्त होगी जब उनसे माफी मांगे जिनके गुरा माफ नहीं होता। इशारे से भी होती है। से के साथ बैठी हुई थी के सामने सफिया गुजरीत सफिया का खजरा छोटा था और शौकनों में थोड़ी बहुत कुछ न कुछ होती ही है जबान से कुछ नहीं कहा हाथ का इशारा नीचे तरफ करके कहा गया उसला वो छोटे कद वाली नहीं जा रही है आप इस्लाम ने फरमाया आयशा ऐसा बोल बोला कि अगर इसकी कड़वाहट और बदबू को समंदर में डाला जाए तो सारा समंदर का पानी कड़वा और जहरीला हो जाए ऊर इस्लाम को जब महराज में सब चीजें दिखाई गई तो आपने कुछ औरतों मर्दों को देखा जो सीने के बल जहन्नुम में लटके हुए सीने के बल लटके हुए पूछा ये कौन है ये वो है जो जबान और आंख के इशारों से गईबत करते थे आंख के में आंख ही आंख आँख से भी कर जाता है तो हम ख्याल साथी कोई आया आंख मार के मारीबत कर, कर जाते जरा गौर करें अपने बारे में कि हमसे ऐसा तो नहीं हुआ इशारों से कि नया उससे हर तय इशार फरमाती है मैंने एक मतलब किसी औरत के बारे में कहे वो लंबे दावन वाली आपने शाद फरमाया आयशा थूको आयशा थूको दो दफा कहा कल मैंने थूका तो उसमें गोश्त का टोकड़ा निकला कि तुमने इसकी गीबत की एक सहाबी के साथ मजलिस में बैठे थे कोर्ट के चले गए तो दूसरे सहाबी ने उनके बारे में जाने के बाद कोई ऐसे बोल बोले जो गीबत के हुक्म में आते तो आपने कहा तुम खिलाल करो उन्होंने कहा मैं तो तीन दिन से गोश्त नहीं खाया खिलाल क्या करूं क्या कर तुम्हारे दांत में उस भाई का गोश्त लगा हुआ है कि जिसके आदमी की करता है सारी आदमी की नेकी जो है उसके पास चली जाती है हजरत हसन बसरी रहम अल्लाह के पास इतना पहुंची कि फला ने मेरी गइबत की है तो हसन बसरी रहम अल्लाह ने एक खजूर का टोकरा भर के उनकी खिदमत में पेश किया कि आपने मेरे पर बहुत एहसान फरमाया कि अपनी नेकियों का हिस्सा मुझे कुछ दे दिया उसके शुक्रिया के तौर पे मैं खजूर का टोकरा भेज रहा हूं अगर हक़ तो आपका बहुत ज्यादा है लेकिन मुझे माजूर समझने के ज्यादा नहीं दे सकते इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अगर मुझे करनी हो तो अपनी माँ की ही करूँ कि घर की नकियां घर में ही तो रहे कि किसीबत करने वाले की नेकी चली जाती है और ऐसी ही की ज्यादा बुरी है की और ज्यादा बुरी इसलिए अल्लाह के महबूब और पसंदीदा बंदे हैं उनकी और ज्यादा बुरी है जो अलवा की, की करता है उनके पीठ के पीछे उनको बुरा भला कहता है या उनके लिए तो बुरा अल्फाज इस्तेमाल करता है या उनकी करता है या उनको जलील करता है या उनको रुसवा करता है तो अल्लाह पाक कहते थे सिर्फ आखिरत में बल्कि दुनिया में भी मैं इसको पकड़ूंगा और कहा ऐसों की जो उलवा की तहकी करेबत करे उनके उनको बुरे अल्फाज से उनके नाम ले

कि खामोश रहना बेहतर है या जवाब देना बेहतर है ऐसी का पहले तोलो फिर बोलो ये गिबत से दुआओं की कबूलियत खत्म हो जाती है इसलिए मेरे अजीज दोस्तों बुजुर्गो हम भी तौबा करें और उसकी तरतीब ये है कि अल्लाह से माफी मांगे और जिन जिन की गिबत की उनसे माफी मांगे और सबसे फिर माफिया मांगो और उन्होंने ये भी सहूलत दे दी कि बरह रास्ती है कहने की जरूरत है मैंने आपकी की थी हो सकता है इससे उसको और तकलीफ पहुंचे कि मेरे बारह यू कहा इतना कह दो कि आपकी हक तलफियां मुझसे हुई हैं मुझे माफ कर दीजिए और जो दुनिया से रुखसत हो गए और उनकी गीबीबत की थी तो क्या करें तो उन्होंने उसके तरीका बताया कि उनके लिए कसरत से और ये साल सवाब करे इतना करे इतना करे इतना करे कि मेरा दिल गवाही दे दे कि उन्होंने मुझे माफ कर दिया होगा इसे मायूसी की जरूरत नहीं है शैतान मायूसी भी डालता है तो अब क्या करूं उनका कर इंतकाल हो गया रास्ते खुले गिबत की माफी मांगना जरूरी है ये कबीरा गुना है और कबीरा गुना बगैर तोबा के माफ नहीं होता तो मेरे भाइयों बुजुर्गों जिस तरह हमने भाई वासिफ साहब की आवाज में ये बहुत अच्छी कारगुजारी सुनी गिबत गिबत एक ऐसी गुनाह है जिससे बचना बहुत ही मुश्किल है तो हमें इससे इज्तनाप करना चाहिए और अपने दीन के काम को बढ़ चढ़ कर करना चाहिए जजाकल्ला